फातिहा। لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في كتابه الحكيم وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم صلوات پڑھیں بر محمد اور آل محمد۔ قرآن مجید کے جس آئے مبارکہ کو سرنامے سخن قرار دیا ہے، قرآن مجید کی یہ آیہ کریمہ ایک اہم مسئلے کی طرف اشارہ کر رہی ہے۔ اگر آپ غور کریں تو آپ اس نتیجے تک پہنچیں گے کہ عقائد، احکام اور دیگر تمام علوم و معارف کی اساس قرآن مجید ہے۔ ہمارے عقائد کی بنیاد، ہمارے احکام کی بنیاد اور دیگر تمام علوم و معارف کی اساس اور بنیاد قرآن مجید ہے۔ اسی لیے اللہ نے اپنی اطاعت کے ساتھ ساتھ رسول خدا کی اطاعت رکھی، تاکہ قرآن مجید کے عقائد کا مسئلہ ہو، احکام کا مسئلہ ہو اور دیگر علوم و معارف کا مسئلہ ہو، نبی کی اطاعت کو اپنی اطاعت کے ساتھ رکھ کے یہ بتانا چاہا ہے کہ عقائد، احکام اور دیگر تمام علوم و معارف کی تفسیر اللہ کے نبی بیان کریں گے۔ اسی لیے قرآن نے کہا یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول، اے صاحبان ایمان، اللہ کی اطاعت کرو اور اس کے رسول کی اطاعت کرو۔ اور دوسری جگہ کے اوپر قرآن نے کہا وَمَنْ يُطِعِ الرَّسُولَ فَقَدْ أَطَاعَ اللَّهَ، جس نے رسول کی اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی ہے۔ پس یہ پہلی بات ہے کہ اللہ کی اطاعت کے ساتھ نبی کی اطاعت اس لیے رکھی گئی کہ قرآن کے عقائد، احکام اور دیگر تمام علوم و معارف کی تفسیر نبی گرامی کریں گے، اور اس پہ قرآن مجید کی آیت گواہ ہے یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول، اور دوسری آیت مبارکہ بھی اس پہ گواہ ہے وَمَنْ يُطِعِ الرَّسُولَ فَقَدْ أَطَاعَ اللَّهَ، جس نے رسول کی اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی۔ دوسری بات یہ ہے کہ اگر اللہ اور رسول کسی بھی چیز کا فیصلہ کر دیں تو پھر نہ کسی مومن مرد کو وہاں پہ کچھ اختیار رہتا ہے
اور نہ ہی مؤمنہ خاتون کو. اسی لیے قرآن نے صاف لفظوں میں کہا ما کان لمؤمن ولا مؤمنۃ اذا قضى اللہ ورسولہ امرا ان یکون لہم الخیرۃ من امرہم ومن یعص اللہ ورسولہ فقد ضل ضلالا مبینا. اگر اللہ اور اس کے رسول کسی امر میں فیصلہ کر دیں تو پھر کسی بھی مؤمن مرد اور مؤمنہ خاتون کو اس مسئلے میں ذرہ برابر اختیار نہیں رہتا ہے. وَمَنْ يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا مُبِينًا. اور اگر کوئی اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرتا ہے تو وہ کھلی گمراہی میں ہے. بس اللہ نے قرآن میں اپنی اطاعت کے ساتھ ساتھ رسول کی اطاعت رکھ کے یہ بتایا کہ قرآن کے ہر مسئلے کی تفسیر نبی کریں گے. دوسری بات یہ کہی کہ اللہ اور رسول اگر کوئی فیصلہ کر دیں پھر مؤمن مرد اور مؤمنہ خاتون کو اختیار نہیں رہتا, اور اگر کوئی اللہ اور رسول کی نافرمانی کرے تو وہ کھلی گمراہی میں ہے. تیسری بات یہ ہے کہ اللہ نے اپنے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے رفتار کو, گفتار کو اور سیرت کو خلق خدا کے لیے حجت قرار دیا ہے. اسی لیے قرآن میں ارشاد فرمایا ما آتاکم الرسول فخذو وما نہاکم عنہ فانتہو. اے لوگو, جو تمہیں تمہارا رسول دے اسے لے لو, اور جس سے ہمارا نبی روک دے اس سے رک جاؤ. یہ آئے کریمہ اس بات کی اوپر دلیل ہے کہ اللہ کے نبی کا قول, نبی گرامی کے رفتار اور نبی گرامی کے سیرت خلق خدا کے لیے حجت ہے. اور چوتھی بات قرآن میں اللہ نے ارشاد فرمائی اپنے حبیب کے لیے وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحا. میرا نبی اپنی طرف سے کچھ کہتا ہی نہیں ہے, وہ تو وہی کہتا ہے جو اللہ کی وحی ہوا کرتی ہے. وہ میرا حبیب اپنی طرف سے کچھ بھی نہیں کہتا. اس مقدمے کے بعد جب یہ بات واضح ہو گئی کہ قرآن کے ہر مسئلے کی تفسیر نبی کریں گے, دوسری بات یہ کہ اگر نبی کوئی فیصلہ کر دیں پھر کسی بھی مؤمن مومنہ مرد اور خاتون کو کوئی حق نہیں, تیسری بات یہ ہے کہ نبی کا قول, نبی کا عمل اور نبی کی سیرت خلق خدا کے لیے حجت ہے, اور چوتھی بات یہ ہے کہ نبی وہی کہتا ہے جو وہی کہا کرتی ہے. تو اب سوال یہ ہے کہ جب ہر مسئلے کی تفسیر اللہ کے نبی کریں گے تو اسی طریقے سے مسئلے امامت کی تفسیر بھی اللہ کے نبی کریں گے. اسی لیے جب جابر ابن عبداللہ انصاری نے نبی گرامی سے یہ پوچھا اللہ کے نبی ہمیں یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ اللہ کی اطاعت کی جائے, ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ رسول خدا کی اطاعت کی جائے, لیکن اللہ کے نبی یہ بتائیے وہ کون لوگ ہیں جن کی اطاعت بالکل ویسے ہی واجب ہے جیسے اللہ اور رسول کی اطاعت واجب ہے. اولی الامر سے مراد ہیں کون لوگ؟ تو نبی گرامی نے ارشاد فرمایا ہم خلفائی یا جابر و ائمۃ المسلمین من بعدی. اے جابر, وہ میرے بعد آنے والے میرے 12 جانشین ہیں جو مسلمانوں کے امام ہوں گے. اولہم علی ابن ابی طالب ثم الحسن ثم الحسین ثم علی ابن الحسین ثم محمد ابن علی ثم جعفر ابن محمد ثم موسی ابن جعفر ثم علی ابن موسی ثم محمد ابن علی ثم علی ابن محمد ثم حسن ابن علی ثم سمیی و کنیی. جب جناب جابر ابن عبداللہ انصاری نے
नबी गिरामी से उलुल अम्र की तफसीर पूछी तो नबी गिरामी ने फरमाया, ऐ जाबिर, मेरे बाद होने वाले मेरे 12 जानशीन हैं, जिसमें पहले अली हैं, दूसरे हसन हैं, तीसरे हुसैन हैं, चौथे ज़ैनुल आबिदीन हैं, पांचवें इमाम बाकिर हैं, छठे सादिक हैं, सातवें काजिम हैं, आठवें रज़ा हैं, नवें तकी हैं, दसवें नकी हैं, ग्यारहवें अस्करी हैं। लेकिन जब 12वें जानशीन की गुफ्तगु की तो नबी गिरामी ने वहाँ अपने 12वें फर्जंद और 12वें जानशीन का जब तारुफ कराया तो कहा, सुम्म समीजी व कनीजे, मेरा 12वां जानशीन वो होगा जिसका नाम नामी वही है जो मेरा नाम है। हमारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम का इसमें गिरामी मोहम्मद है, लेकिन हज़रत हुज्जत के नाम लेने को अइमे अथार अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मना किया है। जो नाम नबी गिरामी का है वही हमारे आखिरी इमाम का नाम है, और हमारे नबी की कुन्नियत अबुल कासिम है तो हमारे आखिरी इमाम की कुन्नियत भी अबुल कासिम है। एक सलवात पढ़ दे बर मोहम्मद और आले मोहम्मद। इतनी बात वाज़ह हुई कि उलुल अम्र से मुराद रसूल खुदा के 12 जानशीन है, लेकिन क्या अल्लाह के नबी ने अपने बाद आने वाले इमामों को जिस तरीके से जाबिर इब्ने अब्दुल्लाह अंसारी की रिवायत है, क्या अपने जानशीन का और जगह भी तारुफ कराया? अगर मैं पहले जानशीन इमाम अली अलैहिस्सलाम की गुफ्तगु करूं तो आप देखें वाक़े ज़ुल अशीरा में अल्लाह के नबी ने जब ये कहा कि कौन है जो अम्र दीन के सिलसिले में मेरी मदद करेगा, तो हमारे और आपके पहले इमाम बुलंद हुए अपनी जगह से और कहा कि मैं इस दीन में अम्र दीन में आपकी नुसरत और मदद करूँगा, तो वहाँ के ऊपर नबी गिरामी ने कहा, इन्ना हादा अखी व वसी व खलीफती फस्मऊ लह व अतीऊ, ये मेरे भाई हैं, मेरे वसी हैं, मेरे जानशीन हैं, तुम इनकी बात को सुनो और इनकी इताअत करो। ये वाक़े ज़ुल अशीरा दूसरी जगह जहाँ के ऊपर अमली तौर के ऊपर अपने जानशीन का तआरुफ कराया वो जंगे तबूक है। जंग तबूक वो जंग है जहाँ के ऊपर अल्लाह के नबी भी जंग में गए पर अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम को मदीने में छोड़ के गए, अमली तौर के ऊपर अपना जानशीन बनाया है। और जब मदीने में छोड़ के जा रहे थे तो कुछ लोग कहने लगे इमाम अली अलैहिस्सलाम से कि अल्लाह के नबी आपसे मोहब्बत नहीं करते इसलिए आपको जंग में नहीं ले जाते। और जब ये बात नबी गिरामी तक पहुंची तो नबी गिरामी ने इमाम अली अलैहिस्सलाम को खिताब करके इरशाद फरमाया, अमा तर्जान तकून मिन्नी बिमंजिलत हारून मिन मूसा इल्ला अन्नहु ला नबी बादी। इस हदीस को हदीस मंजिलत कहा जाता है। अमली तौर के ऊपर जहाँ के ऊपर नबी गिरामी ने हज़रत अली अलैहिस्सलाम को अपना जानशीन बनाया वो जंग तबूक है। ऐ अली, क्या तुम इस बात पे राजी नहीं कि तुम्हारी मिसाल मेरी निस्बत बिल्कुल वैसे ही है जैसे हारून मूसा अलैहिस्सलाम के नज़दीक थे, बस फ़र्क इतना है कि मेरे बाद कोई नबी नहीं होगा। बस अमली तौर के ऊपर अपना जानशीन वाक़े ज़ुल अशीरा में बनाया, जंगे तबूक में, और इससे बढ़ के वाक़े गदीर है, मैदान गदीर में जब अल्लाह के नबी ने खुतबा इरशाद फरमाया तूलानी, उस खुतबे के दो बातें आपके खिदमत में अर्ज करना चाहूँगा। वहाँ पे नबी गिरामी ने फरमाया था, इन्नल्लाह मौलाई व अना मौलल मोमिनीन व अना औला बिहिम मिन अन्फुसिहिम, ऐ लोगो, अल्लाह मेरा मौला है, मैं मोमिनीन का मौला हूँ और मैं उनके नफ्सों पर उनसे ज़्यादा हकदार रखता हूँ। उसके बाद नबी गिरामी ने फरमाया, फमन कुंतु मौला फहाजा अली मौला, जिस जिस का मैं मौला हूँ उसके ये अली मौला हैं। बस यहाँ तक हुई बात ये कि नबी गिरामी ने हदीस के ज़रिए से ये बात मुत्तफक अलैह हदीस है शिया और सुन्नी दोनों के यहाँ के नबी गिरामी के 12 जानशीन होंगे और सब के सब कुरैश से होंगे। इसीलिए अल्लाह के नबी का यह फरमान है, यकून बादी इसना अशर खलीफतन कुल्लुहुम मिन कुरैश, मेरे बाद 12 जानशीन होंगे और सब के सब कुरैश से होंगे।
इसीलिए अहमद इब्ने हंबल ने, हाकिम ने और दूसरों ने ये रिवायत की है कि अब मसरूक से रिवायत की है और मसरूक ने अब्दुल्ला इब्ने मसऊद से पूछा कि ये बताइए क्या आपने अल्लाह के नबी से सवाल किया कि नबी ये गिरामी के कितने जानशीन होंगे। तो अब्दुल्लाह इब्ने मसऊद ने मसरूक से कहा कि जब से मैं कूफे में आया किसी ने मुझसे सवाल नहीं किया, तुम पहले इंसान हो जिसने नबी गिरामी के जानशीन के बारे में सवाल किया। हाँ, मैंने नबी गिरामी से पूछा था तो नबी गिरामी ने यह इरशाद फरमाया मेरे बाद मेरे 12 जानशीन होंगे। एक सलवात पढ़ दे बर मोहम्मद और आले मोहम्मद। बस अल्लाह के नबी का ये फरमान है कि मेरे बाद मेरे 12 जानशीन होंगे। आज हमारी गुफ्तगु हमारे और आपके नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 11वें जानशीन के हवाले से होगी, जो हमारे और आपके 11वें इमाम हज़रत इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम हैं। हमारे 11वें इमाम की विलादत सन 232 हिजरी में है और 11वें इमाम की शहादत 260 हिजरी में है। 11वें इमाम के वालिद इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम हैं और 11वें इमाम की वालिदा जनाब सौसन हैं। जनाब सौसन के फजीलत के लिए यही काफ़ी है कि जनाब सौसन इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम की शहादत के बाद जिनकी ज़बान से दीन लोगों तक पहुंचा है वो जनाब सौसन है। यानी इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम की शहादत के बाद इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम का पैगाम होता था पर ज़बान जनाब सौसन सलामुल्लाह अलैहा की होती थी। जनाब सौसन सलामुल्लाह अलैहा के ज़बान से इमाम की बात जारी होती थी, उस खातून को जनाब सौसन कहा जाता है। बस हमारे 11वें इमाम के वालिद इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम, 11वें इमाम की वालिदा जनाब सौसन है। 11वें इमाम 232 हिजरी में पैदा हुए और 260 हिजरी में शहीद हो जाते हैं। कुल हमारे 11वें इमाम की उम्र मुबारक 28 बरस है, 28 बरस। और हमारे 10वें इमाम 212 हिजरी में पैदा होते, 254 हिजरी में शहीद हो जाते। अब ज़रा गौर करने की ज़रूरत है, अगर 10वें इमाम 254 हिजरी में शहीद होते हैं और 11वें इमाम 260 हिजरी में शहीद होते हैं तो इसका मतलब ये हुआ कि 11वें इमाम के इमामत का ज़माना कुल 6 बरस है और इस 6 बरस में, इसलिए कि 10वें इमाम 254 हिजरी में शहीद होते और 11वें इमाम 260 हिजरी में शहीद होते, कुल मुद्दत इमामत इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम के 6 बरस है। लेकिन इस 6 बरस में 3 अब्बासी खलफा के हम असर रहे हैं, जिसमें से पहले खलीफा का नाम है मोतज़बिल्ला 252 से 255 तक रहा। दूसरे खलीफा का नाम है मोहतदी बिल्ला 255 से 256 तक, और तीसरे खलीफा का नाम है मोतमद बिल्ला 256 से 279 तक, यानी 279 तक। इन तीन लोगों के हम असर हमारे और आपके 11वें इमाम रहे। ये बनी अब्बास, इन्होंने अलवियों की तरफदारी करते हुए हुकूमत को लिया था और इन्होंने ये वादा किया था कि हम बनी उमैया से हुकूमत लेके बनी हाशिम तक पलटा देंगे, लेकिन हुकूमत पाने के बाद इन्होंने बनी उमैया से ज़्यादा मजालिम ढाए हैं। अब गौर करने की ज़रूरत है, 11वें इमाम के मुद्दत इमामत कुल 6 बरस, उन 6 बरस में 3 बनी अब्बास के खलफा, पहला मोतज़बिल्ला, दूसरा मोहतदी बिल्ला, तीसरा मोतमद बिल्ला। उस जमाने के सियासी हालात क्या थे इस पे तवज्जो करने की ज़रूरत है, इस पे गौर करने की ज़रूरत है। बनी अब्बास ने भी अइम्मे अतहार अलैहिस्सलाम पे जुल्म ढाए। एक बात और आपकी खिदमत में अर्ज करूं, बनी उमैया सन 41 से 132 हिजरी तक रहे, 132 हिजरी के बाद बनी अब्बास आते हैं। बनी अब्बास जब आते हैं तो
हमारे छठे इमाम का जमाना है। बनी अब्बास ने तमाम इम्मे अथार अलैहिस्सलाम पर जुल्म उठाए, छठे इमाम पे भी जुल्म उठाए हैं बनी अब्बास ने, सातवें इमाम, आठवें इमाम, लेकिन बनी अब्बास ने तीन इमामों पे बहुत ज़्यादा जुल्म किया, नवे इमाम, दसवें इमाम और ग्यारहवें इमाम, और इन तीन इमामों में ग्यारहवें इमाम को और ज़्यादा सताया है। क्यों ग्यारहवें इमाम को और ज़्यादा सताया वो काबिल गौर बात है, लेकिन आप ज़रा देखें इन तीन इमामों पे बनी अब्बास की बहुत ज़्यादा सख्ती हुई। नवे इमाम की कुल उम्र मुबारक 25 बरस है, 25 बरस में हमारे नवे इमाम शहीद हो जाते हैं। 195 हिजरी में नवे इमाम की विलादत है, 220 हिजरी में नवे इमाम शहीद हो जाते हैं। ये बनी अब्बास के जुल्म की वजह से है, ये पहली बात। हमारे दसवें इमाम की कुल उम्र मुबारक 42 बरस है, 212 हिजरी में दसवें इमाम पैदा होते और 254 हिजरी में दसवें इमाम शहीद हो जाते, 42 साल की उम्र मुबारक में शहीद होते। 11वें इमाम हमारे 232 हिजरी में पैदा होते, 260 हिजरी में शहीद होते, 28 साल की उम्र मुबारक है। बस नवे इमाम 25 बरस, दसवें इमाम 42 बरस, 11वें इमाम 28 बरस, इन तीनों इमामों में हमारे 11वें इमाम को बहुत ज़्यादा सताया गया। क्यों? इसकी दो बुनियादी वजह थी 11वें इमाम को सताए जाने की। पहली वजह यह थी कि हमारे और आपके 11वें इमाम के ज़माने में शिया कुदरत में थे, शिया ताकत में थे, शियों का एक इख्तदार था और मुख्तलिफ जगहों पे शिया फैले हुए थे, बगदाद में, सामर्रा में, कूफे में, बसरे में, अहवाज में, खुरासान में, शहरे रे में, कुम में, यमन में, इन जुर्जान में, इन तमाम जगहों के ऊपर शिया फैले हुए थे, शियों को इख्तदार था और सारे लोग, ये बनी अब्बास के जितने लोग थे सब शियों के अकीदे के बारे में जानते थे। ये जहाँ जहाँ शिया थे सबका ये कहना ये था कि हुकूमत सिर्फ और सिर्फ अली और औलाद अली का हक है और इस वक्त अली की सबसे मुमताज़ शख्सियत, इमाम अली के औलाद में सबसे मुमताज़ शख्सियत इमाम हसन अस्करी हैं। बस इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम को सताए जाने की पहली वजह ये थी, पहली वजह ये थी कि हमारे 11वें इमाम के ज़माने में शिया इख्तदार में थे और जितने शिया थे सब का नज़रिया ये था कि हुकूमत का हक सिर्फ अली और औलाद अली को है और वो बनी अब्बास में से किसी भी एक की हुकूमत को शरी और कानूनी हुकूमत नहीं जानते थे और कहते थे कि अली और औलाद अली को हुकूमत का हक हासिल है और इस वक्त औलाद अली की सबसे मुमताज़ शख्सियत हमारे और आपके 11वें इमाम हज़रत इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम है सल्लल्लाहु मुहम्मद व आले मुहम्मद। ये पहली बात है, इसलिए इमाम को ज़्यादा सताया गया। दूसरी वजह यह थी कि तमाम के तमाम बनी अब्बास को ये मुतवातिर हदीस के ज़रिए से पता था कि वो बच्चा जो मुंजी आलिम बशरियत है, जो तमाम बातिल हुकूमतों का खात्मा करेगा, वह इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम के फ़र्जंद होंगे। इसी दो बुनियाद के ऊपर इमाम पे इतनी सख्ती की गई, इतनी सख्ती की गई कि एक तो इमाम अपने घर में नज़रबंद थे, नज़रबंद होने के बावजूद भी हुकूमत की तरफ से मजबूर थे कि हफ्ते में दो दिन दरबार में हाजिरी होगी, एक दुशंबे को यानी मंडे के दिन और दूसरे जुमेरात यानी थर्सडे को। मंडे और थर्सडे को इमाम अपने घर से जाते थे दरबार में हाजिरी देने के लिए, इतना सख्त शराइत थे। इस सख्त से सख्त शराइत में 11वें इमाम ने अमनियत की क्या तदबीर इख्तियार की, किस तरीके से अपने को बचाया और किस तरीके से तशय्यो को बचाया, एक दो उनकी अमनियती तदबीरों को आपके खिदमत में अर्ज करना चाहूँगा। पहली बात, अबू हाशिम जाफरी हैं, कहते हैं कि हम लोग कई लोग जिंदान में थे, इतने में देखा कि इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम को जिंदान में लाया गया
और हमारे साथ अबू हाशिम जाफरी कहते हैं हमारे साथ उसी जिंदान में एक अजमी शख्स भी था जो अपने को अलवी कहता था। का जब इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम जिंदान में आए तो हम सब के सब इमाम के पास जमा हो गए। जब इमाम के पास जमा हो गए तो इमाम ने उस अजमी शख्स की तरफ निगाह किया और फिर हम लोगों से कहा कि अगर वो शख्स ना होता जिसको तुम अलवी समझ रहे हो लेकिन वो अलवी नहीं है तो मैं तुम्हें बताता कि तुम लोग कब आज़ाद होगे। फिर इमाम ने उस अजमी शख्स को कहा तुम बाहर जाओ। जब वो अजमी शख्स बाहर गया तो इमाम ने अबू हाशिम जाफरी और उनके चाहने वालों से कहा कि ये अलवी नहीं है, ये हुकूमत का जासूस है, जो कुछ तुमने अब तक बातें की हैं ना सब इसने लिख रखा है और लिख के अपने लिबास में छुपा रखा है। आप ज़रा गौर करें, इतने सख्त हालात थे कि जिंदान में भी जासूस रखे गए कि इमाम क्या कर रहे हैं और इमाम के चाहने वाले क्या कर रहे हैं। फिर उसकी छानबीन की गई जब इमाम ने कहा कि जो कुछ भी तुमने किया है सब उसने अपने कपड़े में छुपा रखा है, लिख रखा है, तुम्हारी रिपोर्ट बना रखी है। जब उसकी छानबीन की गई तो वैसा ही हुआ जैसा हमारे इमाम ने कहा था। ये पहली बात, हालात इतने सख्त मगर अमनियती तदबीर के अपने चाहने वालों को इमाम आगाह करते रहे। दूसरी बात यह है कि अहमद इब्ने इसहाक कुम्मी कहते मैं इमाम की खिदमत में गया और इमाम से कहा कि एक कागज़ पे अपनी तहरीर लिख दीजिए ताकि अगर आपका ख़त आए तो मुझे पता चले कि आप ही ने लिखा है। तो इमाम ने कहा अहमद इब्ने इसहाक कुम्मी देखो कभी मोटे पेन से लिखूंगा और कभी बारीक पेन से लिखूंगा, दोनों तरह से लिखूंगा। ये दूसरा तरीका इमाम का था अपने को बचाने को और शियत के बचाने का, कभी मोटा पेन इस्तेमाल करेंगे और कभी पतला पेन इस्तेमाल करेंगे। और तीसरी बात यह थी कि शियों को अपने इमाम से मिलने का शौक था, वो चाहते थे कि इमाम से मुलाकात हो लेकिन इमाम से मिल नहीं सकते थे, पर हफ्ते में दो दिन इमाम अपने बैतु शरफ से जहाँ भी नज़र बंद थे निकल के दरबार में जाते थे तो शिया आके सड़कों पे बैठ जाते थे मंडे के दिन और थर्सडे के दिन कि आज हमारे आका की ज्यारत होगी, लेकिन वो सड़कों पे बैठे होते थे। इमाम अपने घर से निकलने से पहले इमाम का ख़त उन तक पहुँचता था और इमाम उनको आगाह करते थे कि देखो न मेरी तरफ इशारा करना और न ही मुझे सलाम करना वगरना तुम्हारी जान खतरे में है। ये तो इमाम ने अपने बचाने का और शियत को बचाने के और भी बड़ी सारी तदाबीर इख्तियार की जिसके ज़रिए से इमाम शियत को बचा सकें और ख़ुद अपने आप का तहफ़्फ़ुज़ कर सकें। लेकिन इस सख्त से सख्त माहौल में इमाम ने कारनामे क्या किए, इमाम की एक्टिविटीज़ क्या हैं, क्या इतने सख्त माहौल में भी इंसान कारनामे अंजाम दे सकता है। इमाम ने चंद अहम कारनामे अंजाम दिए हैं। सबसे पहला काम, आप ज़रा गौर तो करें कितनी अहम बात है, सबसे पहला काम मेरे इमाम ने शागिर्दों की तरबियत है। शेख तूसी रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है कि इतने सख्त हालात में 100 शागिर्द की तरबियत की है। ये बहुत अहम जिम्मेदारी है इंसान की कि बशरियत को, उम्मत को जहालत से निकाला जाए, उम्मत को तारीकी से निकाला जाए, उम्मत को गुमराही से निकाला जाए, उम्मत को नूरे इल्म से मुनव्वर किया जाए, नूरे इल्म से आरास्ता किया जाए। इसीलिए मेरे इमाम ने कहा है कि जो लोग पढ़े लिखे नहीं होते, जिनके पास इल्म की रोशनी नहीं होती, उनकी मिसाल हम जुन राउन अतबाउ कुल्ल नाइकिन यमीलून मा कुल्ल रीहिन, वो मक्खी और मच्छरों की तरह होते हैं, हवा के हल्के से झोंके पे बह जाते हैं। अतबाउ कुल्ल नाइकिन, हर आवाज पे लब्बैक कहते, यमीलून मा कुल्ल रीहिन, क्यों ऐसा होता है, क्यों ऐसा होता है, लम यस्तजीउ बिनूरिल इल्म, इसलिए कि उन्होंने अपने को नूरे इल्म से आरास्ता नहीं किया। इसका मतलब यह होता है कि जब तक इल्म नहीं आएगा इंसान की अपनी सोच नहीं हो सकती है। बस पहला कारनामा इमाम का शागिर्द की तरबियत है। इमाम के एक शागिर्द का तस्करा करना चाहूँगा, अहमद इब्ने इसहाक कुम्मी इमाम के शागिर्द हैं।
अहमद इब्ने इसहाक कुम्मी का बयान है कि मैं इमाम की खिदमत में हाजिर हुआ 11वें इमाम के, और इमाम से इमाम के बाद होने वाले हुज्जत के बारे में पूछना चाहता था, अभी जबान खोलना ही चाह रहा था कि इमाम ने मुझसे फरमाया, मेरे कहने से पहले फरमाया कि अहमद इब्ने इसहाक कुम्मी, हजरत आदम की खिलकत से लेकर सुबह कयामत तक कोई भी जमाना हुज्जत खुदा से खाली नहीं रहेगा, कोई भी जमाना हुज्जत खुदा से खाली नहीं रहेगा। अहमद इब्ने इसहाक कुम्मी, हुज्जत खुदा की बरकत से जमीन से बलाएं टलती हैं, पहली बात। दूसरी बात, हुज्जत खुदा की बरकत से आसमान से बारिश नाजिल होती है। और तीसरी बात यह है कि ये जो तुम फल अनाज मेवे, ये जो जमीन बरकतें उगलती है ना, ये जो जमीन से चीजें पैदा होती हैं, ये किसके वजूद की बरकत से? ये हुज्जत खुदा के वजूद की बरकत से जमीन अपनी बरकतें बाहर फेंकती है। जब इमाम ये तीन बातें, आपको पता है हम और आपका सांस लेना, ये इस बात की दलील है कि जमीन पर हुज्जत खुदा मौजूद है, जमीन के ऊपर हुज्जत खुदा मौजूद है। उसके बाद अहमद इब्ने इसहाक कुम्मी ने कहा कि आप देख रहे हैं शागिर्द हैं अहमद इब्ने इसहाक कुम्मी, लेकिन अहमद इब्ने इसहाक कुम्मी को इमाम की गैबत की तरफ भी मुतवज्जे किया। इतनी बात कहने के बाद, तीन अजीम हुज्जत खुदा के फवायद को बयान करने के बाद, जब अहमद इब्ने इसहाक कुम्मी ने अपने बाद होने वाले इमाम के बाद होने वाले इमाम के बारे में पूछा, तो कहते जब मैंने पूछा कि आपके बाद हमारा इमाम कौन होगा, तो इमाम ने कोई जवाब ना दिया। और इमाम बैतुश शरफ में गए, अंदर गए, और अंदर से थोड़ी देर के बाद आए तो एक 3 साल का बच्चा अपने साथ लिए हुए, मैं अपनी जगह से खड़ा हुआ, इमाम बैठे, मैं भी बैठ गया। और जब इमाम तशरीफ फरमा हुए तो इमाम ने मुझसे कहा कि अहमद इब्ने इसहाक कुम्मी, अगर तुम अल्लाह रसूल और अइम्मे अथार अलैहिस्सलातु वस्सलाम के नज़दीक मोहतरम ना होते तो मैं अपने बच्चे की ज़ियारत ना कराता, मैं अपने बच्चे की कभी भी ज़ियारत ना कराता। आप गौर कर रहे हैं ना, अहमद इब्ने इसहाक कुम्मी, चूंकि तुम मोहतरम हो, क्योंकि तुम पाको पाकीज़ा हो, इसलिए मैं अपने बच्चे की ज़ियारत करा रहा हूँ। फिर इमाम ने कहा कि मेरे इस बच्चे का नाम वही है जो नबी गिरामी का नाम है, मेरे बच्चे की कुन्नियत वही है जो नबी गिरामी की कुन्नियत है, नबी गिरामी की कुन्नियत अबुल कासिम है, नबी गिरामी का इसमें गिरामी मोहम्मद है सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, जो नबी का नाम वही मेरे इस बेटे का नाम है, जो नबी गिरामी की कुन्नियत है वही मेरे बेटे की कुन्नियत है। और ऐ अहमद इब्ने इसहाक कुम्मी, अल्लाह इस मेरे बेटे के जरिए से जमीन को अदल व इंसाफ से भर देगा, जिस तरीके से वो जुल्म जोर से भरी हुई होगी। अब आप असली बात पे गौर करिएगा। फिर इमाम ने अहमद इब्ने इसहाक कुम्मी को कहा कि ये तूले गैबत के उन एतबार से हजरत खिज्र अलैहिस्सलाम की तरह होगा, इसकी गैबत तुलानी होगी, और मेरे बेटे की गैबत के ज़माने में गैबत के तुलानी होने की वजह से बहुत लोग शक को तरदीद में मुब्तला होंगे, लेकिन जो मेरे बेटे की गैबत के ज़माने में मेरे बेटे की इमामत का एतिकाद रखेगा और मेरे बेटे के जहूर के लिए दुआ करेगा, वही कयामत के दिन निजात याफ्ता होगा। एक सलावात पढ़ दे बार मोहम्मद और आले मोहम्मद। बस इमाम का पहला कारनामा शागिर्दों की तरबियत है, ये पहला कारनामा। दूसरा कारनामा इमाम का दीन की बका। आपको मालूम है मोमिन से उसका ईमान कहता है कि अगर तुम साहिब ईमान हो तो हर साहिब ईमान को दीन के तरक्की की फिक्र होना चाहिए, वगरना वो कैसा साहिब ईमान है जिसको दीन की तरक्की की फिक्र ना हो। ये कुरान की आयत है ना, वल्लज़ी अरसल रसूलहु बिल हुदा व दीनिल हक
لَيُزْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ وَلَوْ كَرِهَ الْمُشْرِكُونَ وہ خدا ہے ارسل رسولہ بالہدا ودین الحق جس نے اپنے رسول کو ہدایت کے ساتھ اور دین حق کے ساتھ بھیجا ہے لَيُزْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ تاکہ پرچم اسلام تمام ادیان کے اوپر بھاری ہو جائے اور پوری زمین کے اوپر پرچم اسلام لہرا اٹھے۔ بس امام کا دوسرا کارنامہ دین کی بقا ہے، دین کا تحفظ ہے۔ آپ کو پتہ ہے یہی جو تیسرا خلیفہ تھا معتمد عباسی جس نے امام کو زہر دے کر شہید کیا، اسی تیسرے خلیفہ کے زمانے میں امام کی آپ ذرا فکر تو دیکھیں، دین کا مسئلہ ہے تو امام ان کے بھی بلانے پر، حکمران ظالم حکمران کے بلانے کے اوپر بھی آ کے دین کی مدد کر رہے ہیں، یہ غور طلب بات ہے۔ یہی معتمد عباسی ہے اس کے زمانے میں، اور امام زندان میں ہیں، اس کے زمانے میں قحط پڑ جاتا ہے، سوکھا پڑ جاتا ہے، اور یہ مسلمانوں کو حکم دیتا ہے کہ نماز استسقاء پڑھیں جا کر، یعنی وہ نماز جو طلب بارہ کے لیے پڑھی جاتی ہے، بارش کے آنے کے لیے پڑھی جاتی ہے۔ مسلمانوں نے 3 دن تک نماز پڑھی جا کے صحرا میں، اور کوئی نہ پانی برسنا تھا، نہ پانی برسا، کچھ بھی نہیں ہوا، کچھ بھی نہیں ہوا۔ 3 دن تک جا کے مسلمانوں نے نماز پڑھی، چوتھے دن جب مسلمان پڑھ چکے تو چوتھے دن عیسائیوں نے جا کر دعا کی صحرا میں۔ عیسائیوں میں، کرسچنوں میں جو سب سے بڑا ان کا عالم ہوتا ہے اس کو جاسلیق کہا جاتا ہے، جاسلیق راہبوں کو لے کر، پادریوں کو لے کر صحرا میں گیا، اور اس میں سے ایک راہب اپنے ہاتھ کو آسمان کی طرف بلند کرتا تھا، کالی گھٹائیں چھا جاتی تھیں، بادل آسمان میں جمع ہو کر کالی گھٹائیں چھاتی تھیں، اور پانی برستا تھا۔ ایک دن گیا، خوب پانی برسا، دوسرے دن گیا، اتنا پانی برسا کہ سارے لوگوں کی مشکل ختم ہو گئی، مشکل۔ لیکن نتیجہ کیا ہوا، سارے مسلمان، اکثر مسلمان تعجب میں پڑ گئے۔ اتنی بات نہیں، صرف اکثر تعجب میں نہیں پڑے، اکثر 80% لوگوں کو اکثر کہا جاتا ہے، اکثر مسلمان عیسائیت کی طرف مائل ہو گئے، کہنے لگے کہ عیسائیت مذہب حق ہے، اور عیسائیت کو قبول کرنے کی طرف جانے لگے۔ جب یہاں تک مسئلہ پہنچا تو یہاں پر معتمد عباسی نے ہمارے اور آپ کے 11ویں امام کو زندان میں ایک شخص کو بھیجا اور یہ جملہ کہا، ادرک امت جدک فقد ہلکت، اے ابو محمد، یعنی امام حسن عسکری علیہ السلام سے کہا کہ اپنے جد کی امت کو بچا لیجئے، فقط ہلاکت، آپ کے جد کی امت ہلاک ہو چکی، ہونے والی نہیں، کہا آپ اپنے جد کی امت کو بچا لیجئے، آپ کی امت ہلاک ہو چکی۔ امام نے کہا کہ میں آؤں گا وہ مزیل الشک کے انشاءاللہ، اور تمام مسلمانوں کے دلوں سے شک کو نکال دوں گا۔ اب معتمد عباسی نے کہا کہ ٹیوزڈے کو سے شنبے کو یہ سارے عیسائی بھی آئیں اور مسلمان بھی امام کے ساتھ آئیں گے۔ اب صحرا میں جاسلیک، راہب، عیسائی سارے کے سارے آئے، امام بھی آئے۔ امام نے اپنے غلام سے کہا کہ دیکھو تم فلاں راہب کے پاس چلے جاؤ، جیسے ہی وہ ہاتھ اٹھائے نا دعا کے لیے تم اس کا ہاتھ پکڑ لینا، اور جو کچھ اس کے ہاتھ میں اسے لے لینا۔ یہی ہوا، جب اس نے، راہب نے جا کر امام کے سامنے ہاتھ بلند کیے تو پھر آسمان پہ بادل، کالی گھٹائیں چھا گئیں، بارش ہونے لگے۔ اب جیسے اس نے ہاتھ اٹھایا، امام کے غلام نے ہاتھ کو پکڑا، اور ہاتھ پکڑنے کے بعد ہاتھ میں جو کچھ تھا اسے لے لیا۔ اب جب لے لیا تو اب امام نے اس راہب سے کہا فاستسقی الآن، اب دعا کرو، دیکھے کیسے بارش ہوتی ہے۔ روایت کے الفاظ ہیں فاستسقا، اب راہب نے دعا کیا، طلب بارہ کیا، لیکن فتقشعت وطلعت، جتنے بھی بادل تھے نا، کالی گھٹائے، سب چھٹ گئیں اور سورج نکل گیا۔ یہاں کے اوپر وہ کیا چیز تھی جو راہب کے ہاتھ میں تھی؟ وہ ایک ہڈی تھی، جب وہ ہڈی
आसमान के सामने जाहिर होती थी तो बादल आ जाते थे, काली घटाएं छा जाती थी और बारिश होती थी। इमाम से अब मोतमदी अब्बासी पूछता है, मा हाजल अज़्म, यह कैसी हड्डी है? वहां पे इमाम ने कहा कि ये नबी ये खुदा की हड्डी है और ये जब भी आसमान के नीचे जाहिर की जाएगी, जब भी खुली हुई होगी और आसमान के नीचे होगी तो बारिश होगी, पानी बरसेगा, पानी बरसेगा। उनमें कोई खासियत नहीं थी, ये नबी ये खुदा की हड्डी का असर था। बादशाह ने आजमाया और वैसे ही हुआ। तो क्या इतने बड़े कारनामे के बाद अब भी मोतमदी अब्बासी जिंदान में रखेगा? अब जब मोतमदी अब्बासी ने इस अमल के नतीजे में इमाम को जिंदान से निकालने की बात कही तो इमाम ने कहा कि तनहा जिंदान से बाहर नहीं निकलूंगा। यह भी एक अजीब फिक्र है, यह भी एक सोचने का मकाम है। इमाम ने कहा तनहा जिंदान से बाहर नहीं निकलूंगा, मेरी वजह से जिन जिन लोगों को जिंदान में रखा गया है सारे लोगों को वापस करना होगा। और नतीजा यह हुआ कि इमाम भी जिंदान से आजाद किए गए और जो जो लोग इमाम की वजह से जिंदान में डाले गए उन्हें भी आजाद किया गया। एक सलावत पढ़ दे बार मोहम्मद और आले मोहम्मद, मोहम्मद व आले। अब आप गौर करें, जालिम हुक्मरान था लेकिन मसला जब दीन का पहुंचा तो इमाम ने बकाए दीन की खातिर इमाम गए और तहफ्फुज किया। बस इमाम का पहला कारनामा शागिर्द की तरबियत, दूसरा कारनामा दीन का तहफ्फुज, तीसरा कारनामा इमाम ने दुनिया भर में जो शिया उस जमाने में फैले हुए थे उनसे इर्तिबात बरकरार किया, जमाने के शियों को जोड़ा है, शिया शिया को जोड़ा है और फिर शियों को अपने से जोड़ा। पर इसके लिए इमाम ने तीन तरीके इख्तियार किए थे। पहला तरीका, खुद इमाम बाद शहरों में एजाज जाते थे। दूसरा, इमाम अपने वकील नायब वकील मुअय्यन करते थे, जैसे अहवाज में इमाम ने अपना वकील मुअय्यन किया। और तीसरी बात यह थी कि इमाम खत लिखते थे। मुख्तसर वक्त में एक ख़त का तस्करा करना चाहूँगा। इमाम ख़त लिखते थे, उन्हीं ख़तों में से हमारे और आपके बड़े बरजस्ता फ़कीह शेख सदूक रहमतुल्लाह अलैह के वालिद हैं अली इब्ने हुसैन इब्ने बाबवई हक़ुमी, इनके नाम इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम ने एक ख़त लिखा है। थोड़ी सी गुफ्तगु मैं इस पर करना चाहूँगा। आपको पता है हमारे 12वें इमाम हज़रत हुज्जत अज्जलल्लाहु ताला फरजो शरीफ के चार नायब हैं। पहले नायब को उस्मान बिन सईद कहा जाता है, दूसरे नायब मोहम्मद बिन उस्मान, तीसरे नायब हुसैन बिन रौ और चौथे नायब को अली बिन मोहम्मद समरी कहा जाता है। अली बिन मोहम्मद समरी की वफ़ात 329 हिजरी में है। एक एक बात पर आप गौर करिएगा, 329 हिजरी में। और शेख सदूक कब पैदा होते हैं? शेख सदूक 306 हिजरी में पैदा होते हैं, यानी तीसरे नायब के ज़माने में पैदा होते हैं। आपको पता है ये छत है ना, छत को टिकने के लिए दीवार की ज़रूरत है। शेख सदूक रहमतुल्लाह अलैह को कहा जाता है शेख सदूक, दीन के सुतून हैं, शरीयत के सुतून हैं, शरीयत के सुतून को शेख सदूक कहा जाता है। 306 हिजरी में पैदा हुए। शेख सदूक कुम के रहने वाले थे, आपका ताल्लुक एक मजहबी और इल्मी घराने से। आपके वालिद अली इब्ने हुसैन इब्ने बाबवई कुम्मी हैं। अली इब्ने हुसैन इब्ने बाबवई कुम्मी के एक छोटी सी दुकान थी, दिन के आधे हिस्से में अली इब्ने हुसैन इब्ने बाबवई यानी शेख सदूक के वालिद दिन के आधे हिस्से में काम करते थे और आधे हिस्से में शागिर्दों की तरबियत करते थे, लोगों को दर्स देते थे, हदीस तफसीर अहकाम अखलाक और फिक्र सिखाया करते थे। शेख सदूक रहमतुल्लाह अलैह के वालिद ने इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम को ख़त लिखा था और ये लिखा था कि मेरे लिए बेटे की बच्चे की दुआ करिए। तो इमाम ने जवाब में लिखा था कद दाउन अल्लाह, हमने अल्लाह से दुआ की और अल्लाह आपको मुबारक बच्चे अता फरमाएगा।
तो इमाम की दुआ से जो बच्चा पैदा हुआ उसे शेख सदूक कहा जाता है। इसीलिए शेख सदूक कहा करते थे अना वलीद तो बे दुआ इल इमाम, मैं अपने इमाम की दुआ से पैदा हुआ हूँ। शेख सदूक रहमतुल्लाह अलैह के वालिद अली इब्न हुसैन कुम्मी की ये शख्सियत है कि इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम ने अली इब्न हुसैन कुम्मी को ख़त लिखा। उस खत में अली इब्न हुसैन कुम्मी के लिए दो पहले दो दुआ दी, जिसमें से पहली दुआ ये दी कि ए अली इब्न हुसैन इब्न बाब व कुम्मी अल्लाह वफ़क़क अल्लाह लिमरज़ाते, अल्लाह आपको ये तौफीक दे कि आप सारे काम को रज़ाए खुदा के लिए अंजाम दें। कितनी बड़ी इमाम ने दुआ दी है कि इसी बात को तो सैयदुश्शुहदा ने दुआए अरफा में कहा कि ए अल्लाह उसने पाया क्या जिसने तुझे खो दिया और उसने खोया क्या जिसने तुझे पा लिया। बस पहली दुआ ये दी इमाम ने कि अल्लाह तुम्हें तौफीक दे कि आप हर काम को रज़ाए परवरदिगार के लिए, और दूसरी बात ये कही वजअल मिन सुल्बिका औलादन सालिहीन, अल्लाह आपकी सुल्ब से सालिह औलाद अता फरमाए और आपकी सुल्ब से सालिह औलाद आपको अता फरमाए। उसके बाद इमाम ने शेख सदूक रहमतुल्लाह अलैह के वालिद के लिए जो जुमले लिखे या शेखी व मुअतमदी व फ़कीही, यानी शेख सदूक के वालिद को लिखा है कि मैं इमाम हसन अस्करी आप पर एतमाद करता हूँ, आप हमारे फ़कीह हैं, आप हमारे बुज़ुर्ग हैं, हमारे बुज़ुर्ग हमारे मुअतमद और हमारे फ़कीह हैं आप। क्या मरतबा है एक फ़कीह का और एक दीन शनास का। और फिर शेख सदूक के वालिद को जो सिफारिश की है, मैं सिर्फ उनके नाम लूँगा तफसील अर्ज न करूँगा, उसी का बे तक्वल्ला तक्वे इलाही इख्तियार करो पहली बात, वह इकाम सलात नमाज कायम करो, वह एक सजदा जिसे तू गिरा समझता है हज़ार सजदों से देता है आदमी को निजात, दूसरी बात ज़कात दिया करो, खल्के खुदा का ख्याल करो, नमाज पढ़ो तक्वे इलाही इख्तियार करो, नमाज पढ़ा करो, ज़कात दिया करो, चौथी बात उसी का बे मग़फ़िरत ज़म्ब लोगों की ख़ताओं को माफ़ कर दिया करो, पांचवी बात व कज़्मिल ग़ैज़ गुस्से को पी लिया करो, छठी बात वसिलत रहम अपने खूनी रिश्तेदारों के साथ सिले रहम किया करो, व मुआसातिल इख़वान देखो तुम में हमदर्दी का जज्बा पाया जाना चाहिए, तुम्हें यह जज्बा होना चाहिए कि कौम में जो कुचले हुए लोग हैं ना, जो बदबख्तियों में गिरफ्तार हैं उनको निजात की फिक्र होना चाहिए, वह सैफ़ी हवाएज लोगों की मुश्किलात को दूर करने की कोशिश किया करो, वह तआहुद लिल कुरान कुरान से मानूस हुआ करो, वह हुस्नुल खुल्क अच्छा अखलाक इख्तियार करो, वह तसब्बुत फिल अम्र और जो काम भी करो ना वो मजबूती से के साथ किया करो, वल अम्र बिल मारूफ कोशिश करो समाज और माशरे में अच्छाइयों को आम करो, वन नहीं अनिल मुनकर बुराइयों को खात्मे करने की कोशिश किया करो। उसके बाद कुरान की एक आयत लिखी ला खैरा फी कसीर मिन नजवाहुम, ये जो लोग काना फूंसी करते हैं ना इसमें कोई भलाई नहीं है, इल्ला मन अमर बि सदकतिन मगर ये कि इसके जरिए से सदक़े का हुक्म दो, औ मअरूफिन नेकी का हुक्म दो, और इस्लाहिन बैनन नास या सुलह आश्ती की बात की जाए, समाज और माशरे से इख्तलाफ को ख़त्म करने की बात की जाए, वजतनाबिल फवाहिश शेख सदूक के वालिद को लिखा के बुरी चीज़ों से दूरी इख्तियार किया जाए, व अलैक बिसलातिल लैल नमाज शब पढ़ा करो, इसलिए कि अल्लाह के नबी ने इमाम अली अलैहिस्सलाम को वसीयत की है या अली अलैक बिसलातिल लैल अलैक बिसलातिल लैल अलैक बिसलातिल लैल। इस सारी बातें कहने के बाद उसके बाद इमाम ने लिखा है कि उसके बाद वह अमल बे वसीयती व अमुर जमी यशियती हत्ता या अमल अलैह, शेख सदूक के वालिद को लिखा कि आप मेरी वसीयत पर अमल करें और हमारे तमाम शियों से कहें कि इस वसीयत के ऊपर अमल कर दें, व अलैका बिसब्र व इंतज़ार अल फरज
یہ بھی لکھا شیخ صدوق کے والد کو، آپ صبر کریے اور فرج کا انتظار کریے، اس لیے کہ نبی نے فرمایا افضل اعمال امتی انتظار الفرج، میری امت کے اعمال میں سب سے بہترین عمل انتظار فرج ہے. لا تزال شیعتنا فی حزن، ہمارے شیعہ غم و اندوہ میں رہیں گے، مگر کب غم و اندوہ سے باہر نکلیں گے؟ حتی یظہر ولدی، جب میرا بچہ پردے غیب سے ظاہر ہوگا، وہ بیٹا جس کے آنے کی میرے نبی نے بشارت دی ہے، جو جب آئے گا تو پوری دنیا کو عدل و انصاف سے بھر دے گا. ان الارض للہ یورثھا من یشاء من عبادہ والعاقبۃ للمتقین، زمین اللہ کی ہے، اس آیت کو بھی امام نے اس خط میں لکھا ہے، زمین اللہ کی ہے اور اس کا وارث بھی اللہ بنائے گا، انجام تو متقین کے ہاتھ میں. والسلام علیک وعلی جمیع شیعتنا ورحمت اللہ وبرکاتہ. شیخ صدوق کے والد کو لکھا کہ آپ پر ہمارا سلام ہو اور ہمارے تمام شیعوں کے اوپر ہمارا سلام ہو. بس آپ نے دیکھا ان سخت سے سخت حالات میں امام نے جو کارنامے انجام دیے ہیں، اس میں سے پہلا کارنامہ علمی کارنامہ، دوسرا دین کا تحفظ، تیسرا شیعوں کو جوڑا ہے، شیعوں کو جوڑا ہے، شیعہ شیعہ کو جوڑا، اور پھر خود امام اپنے سے شیعوں کو جوڑے رہے، اور پھر امام نے امت کو امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف متوجہ کیا، احمد ابن اسحاق قمی کو زیارت کرائی، دیگر 40 لوگوں کے ایک گروہ کو حضرت حجت علیہ السلام کی زیارت کرائی، جناب حکیمہ جو امام حسن عسکری علیہ السلام کی پھوپھی تھیں وہ ولادت کے وقت موجود تھیں. اس طریقے سے شیعت کو اثنا عشری بنایا اور شیعت کا تحفظ کیا ہے. اور پھر جب ہمارے 11ویں امام کے شہادت کی بات آتی ہے، اور شہادت کے بعد کا مسئلہ تو غیبت صغرا کا زمانہ آتا ہے، جس میں امام کے پہلے نائب عثمان بن سعید، عثمان بن سعید اس شخصیت کو کہا جاتا ہے جو 10ویں امام کے بھی نائب ہیں، 11ویں امام کے بھی نائب ہیں، اور 12ویں امام کے بھی نیابت کا شرف عثمان بن سعید کو. عثمان بن سعید کے لیے 11ویں امام نے احمد ابن اسحاق قمی سے کہا تھا، عثمان بن سعید جو کچھ بھی کہیں گے نا وہ ہماری طرف سے کہیں گے، یہ زندگی میں بھی ہمارے مورد اعتماد ہیں اور ہماری شہادت کے بعد بھی ہمارے مورد اعتماد ہیں. یہ امام کے پہلے نائب ہیں. دوسرے نائب محمد بن عثمان ہے. محمد بن عثمان اس شخصیت کو کہا جاتا ہے جنہوں نے اپنی حیات میں قبر کھودی تھی، قبر کے اوپر ایک کپڑا ڈالا تھا، اس کپڑے پہ قرآن کی کچھ آیتیں لکھی تھیں، اور اسی کپڑے پہ 12 اماموں کے نام لکھے تھے، ہر روز قبر میں جا کے ایک پارہ قرآن پڑھتے تھے. یہ دوسرے نائب. تیسرے نائب حسین بن رو، اور چوتھے نائب علی بن محمد سمری، جو 329 ہجری میں جن کی وفات ہوتی ہے. بس عزیزان محترم، ہمارے اور آپ کے 11ویں امام کی شہادت کی تاریخ ہے. امام کے کل مدت امامت 6 برس ہے. اس 6 برس میں سب سے پہلا معتز باللہ ہے، دوسرا مہتدی باللہ ہے، اور تیسرا معتمد باللہ ہے. ان کو جب کچھ بھی نہیں بس چلتا تو ان کے آبا و اجداد کا یہی طریقہ رہا ہے کہ ایم اتھار کے وجود کو صفحہ ہستی سے مٹانا چاہا ہے. ہمارے آخری امام کی ولادت 255 ہجری ہے، اور ہمارے 11ویں امام کی شہادت 260 ہجری ہے. جب امام حسن عسکری علیہ الصلوۃ والسلام کو کھانے کے ذریعے سے زہر دیا گیا، اور جب امام کی خدمت میں وہ کھانا لایا گیا تو امام سے یہ کہا گیا کہ یہ حکومت نے آپ کے لیے بھیجا ہے اور اسے آپ ہی کو تناول کرنا ہے، تو امام نے کہا کہ میں تناول کروں گا. امام نے کھانا تناول کیا، زہر کا اثر ہونے لگا، طبیب بکے ہوئے طبیب لائے گئے تاکہ یہ بتائیں کہ نہیں، زہر نہیں دیا گیا ہے، طبیعت ٹھیک ہے. پر عقید کا بیان ہے جو خادم تھا کہ امام حسن عسکری علیہ السلام نے کہا کہ مجھے زہر دے دیا گیا ہے، اب میں اس دار فانی سے جانے والا ہوں، میں دنیا سے چلا جاؤں گا، مجھے زہر دیا گیا، اور دیکھو جب میں تم سے پانی کا مطالبہ کروں تو سمجھ لینا میرا آخری وقت ہے،
इमाम ने पानी का मुतालबा किया, नमाज अदा की। नमाज अदा करने के बाद इस दारे दुनिया से रुखसत हो गए। हाँ, इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम रुखसत हो गए, मगर ज़माने का इमाम यतीम हो गया, वक्त का इमाम यतीम हो गया। इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम को गुस्लो कफन दिया गया, गुस्लो कफन के बाद नमाज पढ़ाई गई। हजरत हुज्जत ने अपने वालिद की नमाज जनाजा अदा की। मैं अपने ज़माने के इमाम की खिदमत में हाथ जोड़ कर अर्ज़ करूँगा, आका आप कम सिन सही, हाँ मगर आपने अपने बाबा की नमाज अदा की, आपने बाबा को दफन कर दिया, मगर हायरे करबला का हुसैन सैयद सज्जाद के हाथों में हथकड़ियाँ, पाँव में बेड़ियाँ, गले में तोके खारदार और बूढ़े बाप का लाशा जलती जमीन पे पड़ा हुआ था। सैयद सज्जाद की हालत गैर हो रही थी। और जब ज़ैनब ने पूछा मेरे माँ जाए तुम्हारी हालत गैर हो रही है, तो सैयद सज्जाद ने यही कहा था, पुपी अम्मा, बूढ़ा बाप, जवान बेटा, मेरे बाबा पे नमाज न पढ़ी गई, मेरे बाबा को से पुरदिलैद न किया गया। बस आजादारो, इस आलम में सैयद सज्जाद अपने बाबा का लाशा छोड़ के गए थे। इसीलिए रिहाई के बाद जब अहले हरम रिहाई के बाद कब्र सकीना पे पहुंचे, तो अजब नहीं रबाब ने कब्र सकीना को खिताब करके कहा, ए सकीना, अरे हम करबला जा रहे, अब तुम्हारी कब्र पे दिया जलाने वाला कोई न रहेगा, क्या तुम करबला न चलोगी? अजब नहीं कब्र सकीना से आवाज आई, हो अम्मा करबला जाइएगा तो बाबा को सलाम कहिएगा और कह दीजिएगा तुम्हारी सकीना प्यासी रह गई। अहले हरम लुटा हुआ काफिला कब्र हुसैन पे पहुंचा, रबाब ने मरसिया पढ़ दिया, ए मेरे वालियो वारिस, मेरी सकीना जिंदा ने शाम में रह गई, मेरा असगरी आस हो रहा। और जब ज़ैनब ने रबाब से कहा, रबाब मदीना चलिए, रबाब ने कहा मैं मदीने जाके क्या करूंगी, मेरी सकीना जिंदा ने शाम में है, मेरा असगरी आस हो रहा। और जब हुसैन का लुटा हुआ काफिला मदीने पहुंचा, ज़ैनब ने खुद को रोजे रसूल पे पहुंचा दिया, रोजे रसूल का दरवाजा पकड़ा ज़ैनब ने, और पकड़ने के बाद मरसिया पढ़ दिया, नाना मैं खड़ी देख रही थी, मेरे माँ जाए के गले पे कुंद खंजर चल रहा था, नाना मेरे भैया के लाशे को घोड़े की टापों से पामाल कर दिया गया, हमारे सरों से चादरें छीन ली गईं, हमें असीर कर लिया गया, हमें दर बदर फिराया गया। उम्मे कुलसूम ने मरसिया पढ़ दिया, मदीना तो जद्दनाला तकबलीना, ए मेरे नाना के मदीने, हमारे आने को कबूल न करना, हम गए थे हमारी गोदियाँ बाती, हम आए तो हमारी गोदियाँ वीरान, फिजा में कोहराम मचा, वाह हुसैना वाह मजलूमा। وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون إنا لله وإنا إليه راجعون إلهي بحق الظهرى
وأبيها وبعلها وبنيها وسر المستودع فيها دس مرتبة بسمك يا الله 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 معبود ہماری اس مختصر سی عبادت کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، ہماری ناسوں کو رمال زہرا میں جگہ عنایت فرما، پاک پروردگارا ہم گنہگار ہیں، ہمارے چھوٹے بڑے گناہوں کی مغفرت فرما، معبود ہمارے عزاداری میں اگر کوئی کوتاہی رہی ہو تو ہمیں دامن عف میں پاک پروردگارا ہمیں معاف فرما دے، ہماری کوتاہیوں کو درگزر فرما دے، وقت کے امام کو ہم سے راضی و خوشنود فرما، ان کے ظہور میں تعجیل فرما اور ہمیں ان کے آوان و انصار میں شمار فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔